सहरांचल ग्रामांचल को व्यापुची निशा कारबार बरगढ़ जिला पाइकमाल पुलिस को बड़ सफलता मिली। पदमपुर उपखंड पाइकमाल थाना अंतर्गत सोढ़ा गाँव में चढ़ाऊ कर 500 कप सिरप जबत करने सहित अभियुक्त को गिरफ्त कर कोर्ट चालाण कर सोढ़ा गाँव में दिनेश बेहरा निज घरे कप सिरप रखी बिक्री करुवा खबर कौन सूत्रु पाई पुलिस चढ़ाऊ कर पद्मपुर उपखंड पुलिस अधिकारी पांडव शबरंकर निर्देश क्रमे पाइकमाल थाना अधिकारी कैलाश चंद्र प्रधान नेतृत्व में गोटे टीम अभियुक्त दिनेश बेहरा घरे चढ़ाऊ करते अभियुक्त घर 500 गोटी कप सिरप सहित गोटे मोबाइल और नगद 2250 टंका पुलिस जबत कर अभियुक्त दिनेश नाँ पाइकमाल थाना 4 गोटी मामला थिबा पुलिस अधिकारी सूचना देइछन्ति। ये माने मुख्यतः भुवनेश्वर पटू आणुथिले एवं जो जबत करा जायछि सेटा 550 बोतल एस्कप कप सिरप अछि ता सहित गोटे ओप्पो मोबाइल एवं से जो एक्यूज को ठारू 2250 टंका मध्य सीज होइछि। यार जो पाखापाखि मूल्य हेबो 2 लाख रु 3 लाख पर्यंत हेबो। ये जो एक्यूज को धरा अछि प्रीवियसली तांको नारे 4टी मामला रहिछि एवं से आगुरु फरवर्ड मध्य होइछन्ति। देखंतु ये जो इलीगली कप सिरप जो ट्रांसपोर्ट होछि ताकू चेक करिया पई आमे समय समय धरी एवं सडनली तांको आमे रखिया पई आमे नाका चेकिंग जो नाका करूछु एवं ताकू आम जो स्पाई लगे कि तांकर गतिविधि को मध्य ट्रैक करूछु।